Good afternoon, students. The revision of BIST. So now I am going to make a program. To have all the even values and double all the odd values of a list. Here I declare one list so six values are here. Now we will use for loop I in range, because whenever you are going to change the value of list elements, then use range. जब भी आपने list के elements की value भी change करना है, तो हमने range use करना है आपने. Length of L if L I. सर यहाँ पे L की length क्यों लेनी है? Because we want to execute the loop up to the end of the year list. तो यहाँ पे list हमारे पास है, list में हमारे पास six element है. तो ये range five तक जाएगी. Five means 0, 1, 2, 3, 4, 5. Is it clear? हाँ जी सर. ठीक है. तो L zero, then L one, it will check L zero, then L one, then L two like this. If it is divisible by zero, if it is divisible by two, means वो value two से divide हो रही है. In that case, L I is equal to L I divide by two. So here two slash means integer division, float division. It means it will ignore the decimal values. So it will totally ignore the decimal values here. Next is else L of I. It means else means if it is odd one. So here is a 6. The value is 12. It is converted into 6, means half of the value. 13, odd value double, 26. 15 is a even odd value. It is doubled, 30. 16 is the odd value, half, 8. 19 is the odd value. It is doubled, 38. 8 is a even value. It is half. So this is your program. So note down the program. Quickly note down the program with us. The next program.
बेटा दिस प्रोग्राम इज नाउ लिटिल बिट चेंज बट द प्रोग्राम इज मेक द प्रोग्राम टू हाफ ऑल द वैल्यूज एट इवन लोकेशन एंड डबल ऑल द वैल्यूज एट ओड लोकेशन मींस नाउ वी आर चेकिंग वेदर लोकेशन इज ओड और इवन हियर वी आर चेकिंग द वैल्यूज सो इन दिस प्लेस इन केस ऑफ एल आई वी विल चेक ओनली आई इंडेक्स आपने चेक करना है सर अगर आपका इंडेक्स इवन होगा इसका मतलब ये हुआ फर्स्ट इज जीरो लोकेशन इट्स वैल्यू विल बी 6 इट्स वैल्यू विल बी 26 इट्स वैल्यू विल बी 7 मींस हाफ वैल्यू हियर इज सर दोबारा बताना बेटा अगर आपने प्लेस चेक करनी है इंडेक्स अगर इंडेक्स इवन है या ओड उस केस में आपने क्या करना है आई को चेक करना है क्योंकि आई यहाँ पे किसको इंडिकेट कर रही है प्लेस को लोकेशन को तो अगर हमारे पास लोकेशन अगर हमने हमारा क्वेश्चन ये है कि मेक ए प्रोग्राम टू हाफ ऑल द वैल्यूज एट इवन लोकेशन एंड डबल ऑल द वैल्यूज एट ओल्ड लोकेशन हमारे पास इवन लोकेशन में वैल्यूज है ये आपके पास जीरो लोकेशन दिस इज 1 दिस इज 2 3 4 5 तो ये इवन है ये 0 2 एंड 4 इनकी वैल्यूज को आपने क्या करना हाफ कर देना है तो 12 की जगह 6 हो जाएगा 15 की जगह 7 हो जाएगा 18 की जगह 9 हो जाएगा 9.5 नहीं होगा क्योंकि हमने इंटीजर डिवीजन की है यस बेटा और जो 13 होगा उसकी 26 हो जाएगा 16 की जगह डबल होगा 32 एंड 26 ठीक है आई एम एग्जीक्यूटिंग दिस यस किशनूर क्लियर सर प्रोग्राम दिखाओ एक बार यस सर सर एल हम शो करेंगे एल बेटा वो आप लिस्ट को डिस्प्ले करोगे ना ओके आफ्टर चेंजेस वी विल हैव टू प्लेस द प्रिंट द लिस्ट नेक्स्ट इज बेटा हमने एक प्रोग्राम बनाना है जिसमें हमने टू लिस्ट वी विल डिक्लेयर सपोज वन लिस्ट इज एल एल वन इन दिस लिस्ट सपोज वैल्यूज आर इन सेकंड लिस्ट सो दीज आर द वैल्यूज In L2, so you will generate a third list L3, and it will be sum total of first element of list 1. And list 2. So 10 plus 7
17 होना चाहिए, 12 प्लस 9 21 होना चाहिए, 11 प्लस 1 12 आपने इसको प्लेस उसके नीचे कर देते ताकि So here is 17, 20, 20, here 10, and 18, 18 and 12. ठीक है, तो हमने इस तरीके से प्रोग्राम बनाया है. So I'm going to create this. So length of both the variable, both the list are same. So you take here length L1 or L2. Then here L3. L3 is another list, another empty list. Here L3 dot append. If we want to add the element in any list, we need append function. Here we will add L1i plus L2i. So first value of I is 0. So wo aapke paas L0. L1 0 plus L2 0. 17 और 10 को ऐड करेगा और L3 में कॉपी कर देगा. In second way, 12 और 18 like this. Okay, and we will display L3. So here is the values. Answer is here. 17, 20, 20, 10, 18, and 12. That is the correct answer. So note down the coding. Any doubt in this? Isha? No, sir. Okay. Now, next program. So, beta, we are going to make a program in which, suppose in my list, the values are like this. So, you need ki jahan pe positive value hai, you want to replace by 1. Jahan pe negative value hai, you want to place it minus 1. 0 as it is rahega and positive value 1. Here, so write down the program name. Make a program to replace 1 for all the positive values and minus 1 for all the negative values of the list. Clear? So I'm going to make the program.
सर क्या क्वेश्चन है? बेटा मेक ए प्रोग्राम टू रिप्लेस वन फॉर ऑल द पॉजिटिव वैल्यूज एंड माइनस वन फॉर ऑल द नेगेटिव वैल्यूज. ठीक है, जहां पे प्लस पॉजिटिव वैल्यू आ रही है वहां पे उसकी जगह वन हो जाना चाहिए, और जहां पे नेगेटिव वैल्यू आ रही है उसकी जगह माइनस वन आना चाहिए. आई एम गोइंग टू क्रिएट दिस. These are the values. सर हम आपको लेंथ फंक्शन लेंगे, लेंथ फंक्शन. हाँ वो तो होगा बेटा, because we are using for loop, so use the length function is required here. Okay, now if li greater than zero, it means it is a positive value. And then li means value is equal to 1k. One ho jayegi. L if l i less than zero. And li equal to minus 1. And if it is 0, it will remain as it is. Print l. So these are the, this is the coding. So please note down the coding and after that I will implement it again. सर अगर हम यहाँ पे एलिफ वाली कमांड ना दें फिर क्या आउटपुट में फर्क पड़ेगा? बेटा एलिफ इसलिए हमने लगाया यहाँ पे कि इन केस अगर आपके पास फर्स्ट केस नहीं होता तो सेकंड केस ये है ना, तो आपने एलिफ लगाना ही पड़ेगा आपको. तो यहाँ फिर इफ फिर से लगा लो तब भी इट विल रिमेन सेम इन प्लेस ऑफ एलिफ. इफ यू आर यूजिंग इफ इवन देन इट विल गिव द सेम रिजल्ट. क्लियर? ओके. क्योंकि एलिफ इज इन लेटर इफ, तो इसमें अगर फर्स्ट कंडीशन इज नॉट ट्रू इट गो टू द सेकंड, इफ सेकंड कंडीशन इज नॉट गो टू देन इट गो टू थर्ड कंडीशन. बट इन द केस ऑफ सेपरेट इफ एवरी इफ विल बी इवैल्यूएटेड. तो इफ एल्स इफ जो होता है वो टाइम सेविंग है, दैट्स व्हाई वी प्रेफर इट. I am going to implement it again. Yes. ये देखो बेटा, for positive value it is 1, for negative value it is minus 1, and 0 remains 0. Clear? So here 10 is a positive value, so 1. 56 is a positive value 1. Minus 56 is a negative value minus 1. Minus 44 is an active value minus 1. 0 remain as it is. 6 is a positive value. That's why it is 1. Any doubt in this one? Clear. Now, next question. सर आज के टेस्टिंग गूगल फॉर्म में होगा कि पीडीएफ होगा? यस बेटा, मैं एमसीक्यू बेस्ड है, सो आई विल टेक इन गूगल फॉर्म बेटा. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. सर कितने बजे आएगा? एग्जैक्ट 4 बेटा, एग्जैक्ट 4. ओके. Okay, so in case the program is, I have two lists. Here is L1, L2,
and here values are 2, 6, 19, 6, 34, and 56. तो मेरे पास जो रिजल्टेंट लिस्ट है L3, उसमें पहले सारी चाहिए L1 की वैल्यूज, ठीक है, देन वैल्यू ऑफ L2. तो इस तरीके से हम पहले यस नव्य सर क्या कंसेप्ट समझाना है इसमें क्या है? यस सर. यस डाउट बेटा. यस सर, जो पिछला प्रोग्राम हमने किया है लास्ट प्रोग्राम में, अगर हमें माइनस वन सारी एक जगह करने हो और पॉजिटिव वन एक जगह करने हो तो वो कैसे करेंगे बेटा? फॉर दिस वी विल हैव टू अप्लाई द सॉर्टिंग, ठीक है? तो वो उसमें आपने क्या करना है, सिंपली एक चीज कर देनी है यहाँ पे, कि जैसे ही हमारे पास L1 आ गया, yes, sir. तो L डॉट सॉर्ट, ठीक है? तो जैसे ही आप इसको रन करोगे इस कोड को, तो जो आपके पास रिजल्ट आएगा वो ये देखो. Now we're clear? Yes, sir. Okay, so you will have to apply the sorting, sort function. Okay, sir. Thank you. Welcome. So you need write down the program for next is make a program create a new list that consists of values of सर. सर कंसेप्ट समझाना करना है क्या इसमें? लिस्ट थ्री में समझ क्या हुआ है? ये देखो बेटा, हमारे पास दो लिस्टें के बने, वी विल क्रिएट द थर्ड लिस्ट. उसमें पहले लिस्ट वन के एलिमेंट्स आएंगे यहाँ तक, ठीक है? देन इट विल कंटेन द लिस्ट सेकंड एलिमेंट्स. ओके क्लियर? ओके, सो आई एम गोइंग टू क्रिएट दिस. Note down, please. So, now, the program, I'm going to change it. Values of first list. So, I take two lists. Values of first and second. The third list is an empty list. Okay. अब आपने क्या करना है? You will have to apply two loops. ठीक है? First आपने L1 implement किया, L1 से L1 में. So you added the element in L3. L3 dot append. तो इससे क्या होगा? इन L3 अपेंड क्या करना है आपने? L1 I. तो इससे क्या होगा? लिस्ट वन के सारे एलिमेंट ऐड हो जाएंगे L3 में. क्लियर? ऑल द एलिमेंट्स विल बी एडेड. तो L वैल्यू ऑफ I इज 0 1 2 3. तो L1 0 10, फिर L1 1 56,
सारे ये वैल्यूज क्या होगी, लिस्ट एस डी में चली जाएगी। आफ्टर दैट यू विल इंप्लीमेंट द लूप, सेकंड लूप, ठीक है, सेकंड टाइम सेम लूप, बट नाउ यू विल यूज एल टू, क्लियर, बट इन प्लेस नाउ अगेन यू विल एड द एलिमेंट इन एल थ्री डॉट अपेंड, वट यू विल एड एल टू, अब एल टू के एलिमेंट एड करने शुरू कर दोगे। फर्स्ट पहले आपने एल वन के एलिमेंट एड किए, फिर एल टू के, तो हियर इज आई एम डिस्प्लेइंग द वैल्यू ऑफ एल थ्री, ये देखिए बेटा, फर्स्ट एलिमेंट ऑफ एल वन, ठीक है, यहां तक एल वन की आ रही एलिमेंट, देन एलिमेंट ऑफ एल टू। यस ईशा सर, हम एल थ्री को इक्वल टू एल वन प्लस एल टू करके फिर प्रिंट एल थ्री करके भी कर सकते हैं। हाँ, उसका एक सेकंड मेथड है, वो भी मैं आपको करवा दूँ, तो पहले ये नोट डाउन दिस वन, नोट डाउन दिस वन, देन आई विल मेक दी चेंजेस। आप क्या कर सकते हो, इस लूप की जगह प्लेस ऑफ दिस लूप यू कैन राइट एल थ्री is equal to L1, इससे क्या होगा, L1 के सारे एलिमेंट L3 में चले जाएंगे, उसके बाद after that you will add the element of L2, तब भी आंसर सेम ही आएगा, ये देखिए exactly same answer, answer will be remain same. So this is your choice, which method you want to apply. Sir, हम extend use करेंगे extend. बेटा extend is used to add more than one element, but here we are adding one by one element. इसका एक और तरीका भी हो सकता है, एक और भी method हो सकता है, वो भी मैं करके दिखाता हूँ आपको. L3 डॉट एक्सटेंड, अब हमने इसमें एल थ्री में इसके बाद एल टू एड कर दो, करके देखते हैं, ये भी वर्क कर रहा है, ठीक है। तो हमने क्यों एक्सटेंड लगाया, क्योंकि एल टू में नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, तो वहां पे अगर हम अपेंड लगाएंगे तो इट विल क्रिएट the nested list. We are not going to create nested list. That's why we use extend. Himanshu, clear? Okay. Now next is मैं आपको भेज दूंगा अटेंडेंस हम तो। यस, नाउ नेक्स्ट प्रोग्राम इज okay, next program is okay students, we have two lists. Okay students, time is over, tomorrow I will continue the next program with the revision work of list. Take care, bye bye.